गाय घास खाते समय कभी कभी क्यों रुक जाती है? मैं आमतौर पर इस घटना को गाय न्यूटन कहता हूँ। असल में जब गाय कोई बहुत स्वादिष्ट घास खाती है तो उसे लगता है कि वह गलती से किसी की फसल खा रही है, इसलिए वह मासूम चेहरा बनाकर अपने मालिक की तरफ देखती है। अगर मालिक उसे डांटता नहीं तो वह फिर से खाना शुरू कर देती है। सिर्फ यही नहीं, गाय अपने आसपास के माहौल के प्रति भी बहुत संवेदनशील होती है। अगर हल्की हवा से घास हिलती है या कोई हल्की हलचल होती है तो भी वह रुक जाती है। यह बात वही लोग जानते हैं जिन्होंने कभी गाय चराई है।